हेलो दोस्तों, ये हमने वीडियो बनाई है हमारे ग्रीन शेड नेट के लिए। और इसमें जो है आप देख सकते हैं वीडियो में कि कैसे हमारा जो ग्रीन नेट है वो नीचे गिर गया है। और बहुत ही ज़्यादा नीचे है, ये क्या पता आपको वीडियो में ना लग रहा हो। और ये ऑलमोस्ट मेरे शोल्डर तक आ रहा है और यहाँ बहुत मुश्किल से वॉक करना हो रहा है और साइड से फट भी गया है। ये बहुत ही ज़्यादा जो आंधी तूफान आए थे उसके कारण ये ऐसे नीचे हो गया है। और इसको हमने बहुत अच्छे टाइट बांधा था, आपने हमारी वीडियो देखी होगी, आप देख सकते हैं कितनी तेज हवा थी कि हमारा नेट ही फट गया है। वहाँ से वो अभी भी बंधा हुआ है बट वो फट गया है। तो इसको अब हमें एक्स्ट्रा सपोर्ट देना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो मानसून चालू भी नहीं हुआ तब ये इतना नीचे आ गया। जब मानसून चालू होगा तो इसकी बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत होने की चांस है। तो इसको हमें अच्छे से, बहुत ही जितना हम अच्छे से सपोर्ट दे पाएँ उतना हमें सपोर्ट देना पड़ेगा, ताकि ये अच्छे से ऊपर ही रहे, चाहे हवा या आंधी आए ये नीचे ना आ जाए। और नीचे आएगा तो प्रेशर से फट भी सकता है, हवा के प्रेशर से। तो इसको हम अच्छे से सेट कर लेते हैं। ये अब हमने इसको सेट कर लिया है, हमारे ग्रीन नेट को। और आप देख सकते हैं इसको हमने कैसे सेट किया है। हमने इसको और एक्स्ट्रा सपोर्ट दिया है जो कि क्रॉस फॉर्म में हमने दिया है। आप देख सकते हैं वीडियो में, एक इधर से उधर क्रॉस के वे में जा रहा है हमारे पोल्स पर, ताकि ये हमारा जो ग्रीन नेट है बहुत अच्छे से सपोर्ट में रहे और हवा के प्रेशर में नीचे ना आए जितना ये आया था। आपको मैं अच्छे से दिखा दूँ, थोड़ा सा ये डैमेज हो गया है और इसका हमें और अब अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा ताकि ये डैमेज ना हो। हमें 1 मंथ और इस ग्रीन नेट के सहारे काटना है। जुलाई मिड तक ये बहुत ही अच्छे से हो जाएगा, फिर हम इसको उतार सकते हैं। तब कोई इशू नहीं है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।